हाय गाइस, ये देखो हमारा नया कीबोर्ड S6 आ गया। हम अभी ओपनिंग कर रहे हैं कीबोर्ड का। आपण नवो कीबोर्ड आवी लागलो आहे आम्ही ऑफिरे वाटतो तुला आई जागे खावा समझ ले को लो नहीं जावे हम यूट्यूब पर आले देना अच्छी तरह से खोल अंकित भाई। इसको ऐसे रख दे। ये देखो भाई हमारा नया कीबोर्ड आ गया है। यामा भाई यामा तो नरम नहीं ना हम गेलिया इनका 20 रुपया वेच खर्च जाए आता बंदर पाडम फिर नारायण नाम गेले हो त्या के गइला हां न्यू कीबोर्ड आधी काने जटा ते मोठा दुकान आहे तिथे नमस्कार वेला मालूम अच्छा सिल्की को एरा काय ना अरे कितने सिल्की दे हम फुले बोला तडली ताते नाही तेरे में सब भी ऊपर बोले पहले बस हम आने निकल ये ले लो बोल रही उतारे ले तुम सब गतरा एला पुनी बोली लांदे बोल के ले हमें यहाँ कर लेंगे और क्या खादा का नहीं एला होता पड़े आइला मोटो मोटो आ रहा साला खुश हो गए हम अभी